अहमदाबाद के अंदर जो प्लेन क्रैश हुआ है उसके बाद सब जो है वो प्लेन के अंदर रखे हुए ब्लैक बॉक्स को ढूंढ रहे। आखिरकार ये ब्लैक बॉक्स है क्या, इससे क्या पता चलता है मैं आपको बताता हूँ। ब्लैक बॉक्स प्लेन के अंदर रखा जाता है, उसके अंदर इंस्टॉल किया जाता है ताकि जब प्लेन क्रैश होता है तो उसके चंद मिनट पहले प्लेन के अंदर क्या खराबी हुई, पायलट आपस में क्या बात कर रहे थे, प्लेन क्रैश होने की वजह क्या है, ये सारी इंफॉर्मेशन जो है ब्लैक बॉक्स से पता चलती है। और ये ब्लैक बॉक्स अगर पानी में गिर जाता है तो 30 दिन तक ये खराब नहीं होता और वहां से भी सिग्नल भेजता रहता है। और जब ये ब्लैक बॉक्स मिल जाएगा उसके बाद अहमदाबाद में जो फ्लाइट क्रैश हुई है उसका सब पता चल जाएगा कि आखिरकार प्लेन के अंदर खराबी क्या थी, उसको क्या प्रॉब्लम हुई, पायलट आपस में चंद मिनट पहले क्या बात कर रहे थे, और सारी इंफॉर्मेशन जो है वो इस ब्लैक बॉक्स के जरिए से मिल जाएगी।